मोरिंगा है, मोरिंगा लगाया हुआ है। ये कुछ और पौधे भी हैं मोरिंगे के। बड़ा नायाब पौधा है, ये मिलता नहीं है, बड़ा ढूंढ के निकाला है इसको। ये छोटे लगाए थे पौधे आर्टिफिशियल। सफ़ेदा है फिर ये कुछ आर्टिफिशियल लगा हुआ है। यहाँ पे मोरिंगा था लेकिन पता नहीं लोग बड़े ये खुद रुआ ये होते हैं। एक और ये मोरिंगा है, ये बाद में लगाया था, माशाल्लाह अच्छा हो गया।